हेलो दोस्तों, ये देखिए आज इसमें होगा साउंड टेस्टिंग। स्ट्रेंजर 2K लाइट दे दिए हैं, कनेक्शन एक चैनल में कर दिए 2 ओम पे। इसका बैक साइड देख लीजिए। मशीन मेरा चालू है, पंखा चल रहा है, इधर भी चल रहा है। इस पे कौन सॉकेट लगा दिए, इधर भी है सॉकेट। बैक पोजीशन है दोनों स्पीकर का। इधर मेरा लाइट दुकान से है, ये रहा मेरा दुकान। इसमें चलेगा, ये मिक्सर है 6 चैनल का। पकड़ते लंबू लोग पीछे रे, जल्दी दो बोल नहीं रहे अंडा पे जीरो 72 चालू कर